यात्रीगण कृपया ध्यान दें, आप जिस ट्रेन पर सवार हैं उसका नाम है कलयुग एक्सप्रेस। ये ट्रेन सभी स्टेशनों पर रुकती है, झूठनगर, दिखावा जंक्शन, ईर्ष्या टाउन और मतलबपुर। कृपया सच्चाई और इंसानियत का सामान साथ ना रखें, यहाँ उनका कोई स्टेशन नहीं आता। धन्यवाद, आपकी यात्रा शुभ हो, मंगलमय हो।